फ्रेंड्स हम लोग आज देखेंगे कि गाड़ी अगर क्रैंक कर रही है उसके बाद भी स्टार्ट नहीं हो रही है तो हम लोग को क्या क्या चेक करना चाहिए। आज हमारे साथ हेड टेक्नीशियन हमारे जितेंद्र जी और इमरान जी हैं, आइए उनसे बात करते हैं। इमरान जी ये बताइए, गाड़ी का मतलब क्रैंक ले रही है, स्टार्ट नहीं हो रही है तो क्या क्या रीज़न हो सकते हैं आपके हिसाब से? सर अगर चेक लाइट आ रही हो तो उसमें आपको 4-5 पॉइंट चेक करने पड़ेंगे सर। ओके, 4-5 पॉइंट। ओके, कौन कौन से पॉइंट हो सकते हैं वो? एक आपका फ्यूल पम्प फ्यूज़ हो सकता है सर, और फ्यूल पम्प रिले सर। ओके। 3 सर आपका क्रेन सेंसर हो सकता है सर। ओके ओके। और एक आपका केम सेंसर सर। ओके, तो हमारे टेक्नीशियन भाई लोगों को और हमारे कस्टमर भाई लोगों को आप थोड़ा मतलब प्रैक्टिकली बताइए कि मतलब क्या क्या होता है, ताकि वो मतलब कभी भी फंसे हों तो वो चीज़ें चेक करके गाड़ी को ऑन कर सकें। जी इमरान जी बताइए। सर ये आपका कंडक्टर सीट के पीछे सर सेकेंड नंबर पे आपका फ्यूल पंप का फ्यूज़ लगा हुआ है सर, 15 एम्पियर का सर। ओके, ठीक है सर। इसको आप चाबी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें वो है नहीं ना सर। ओके। अगर ये फ्यूज़ सही है तो सर इसकी सर्किट ओके होगी सर। ओके ठीक है। अगर ये फ्यूज़ ख़राब है तो ये सर्किट बीच से डिस्कनेक्ट होगी सर। ओके, तो मतलब ये इजीली दिख जाता है? जी इजीली दिखेगा आपको, ये उड़ा हुआ आपको दिखेगा सर। तो मतलब पहला चेक पॉइंट हो गया, पहला चेक पॉइंट हो गया ये फ्यूज़ सर। ये फ्यूज़ जी 15 एम्पियर। 15 एम्पियर। इसको फ्यूज़ को क्या बोलेंगे, कौन सा फ्यूज़ है ये? 15 एम्पियर फ्यूज़ है फ्यूल पंप का सर। ओके, ये तो ये पहला पॉइंट हो गया। ठीक है, स्टार्ट। ये दूसरा पॉइंट है सर। ओके सर इसको देखना है सर, निकाल ये रिले है? जी सर, ये फ्यूल पंप रिले है। इसको देखना है सर, इस पर कार्बन आर्बन तो नहीं आ गया। अगर गाड़ी ज़्यादा पुरानी हो जाती है ना सर तो स्पार्किंग से इस पर कार्बन आ जाता है सर। ये आपको देखना है सेकेंड पॉइंट। अगर ये भी ओके है सर तो इसको लगा दीजिए सर। ओके, ये सेकंड पॉइंट हो गया रिले वाला। इमरान जी अब तीसरा पॉइंट बताइएगा। आइए सर, ये तीसरा पॉइंट है आपका क्रैंक सेंसर सर। यहाँ क्रैंक सेंसर कपलर सर, ये देखिए सर। ओके, ये आपका कपलर है सर। ये क्रैंक सेंसर? जी क्रैंक सेंसर। तो ये लूज होता है? जी नहीं सर, ये इसमें से अक्सर ये होता है सर कि इसमें से एक आध तार ब्रेक हो जाता है सर, कपलर से निकल आता है। ओके, अक्सर ये होता है सर। ओके, ये आपका तीसरा पॉइंट है, इसको जरूर चेक करें आप सर। ओके ओके ठीक है। इमरान जी अब चौथा पॉइंट बताइएगा। सर चौथा पॉइंट आपका है ये केम सेंसर सर। ये आपको मिलेगा जस्ट कैम के पीछे होता है जी, एल कैप के जस्ट पीछे सर। ओके, ये है सर, ये आपको जो है यहाँ मिलेगा सर। इसके आप वायर चेक कर सकते हैं सर। आपको वायर नज़र आ रहा है? हाँ, ये आपके 3 वायर हैं सर। ठीक है। ठीक है सर, इसमें से कोई ना कोई वायर आपका ब्रेक होगा, इसको आप चेक करें सर। ओके, ये आपका चौथा पॉइंट है सर। ओके, इनसे आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी सर। तो फ्रेंड्स आपने 4 पॉइंट देखे। फ्रेंड्स हमने 4 पॉइंट देखे कि मतलब गाड़ी अगर आपकी क्रैंक ले रही है और स्टार्ट नहीं हो रही है तो इमरान जी ने ये सब बताया है, आप इसको चेक कर सकते हैं और इससे आपकी ट्रबल शूटिंग हो सकती है। तो हम लोग ऐसे वीडियो और भी लाते रहेंगे। इमरान जी और जितेंद्र जी का बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है।